ये दुनिया शराफत की दुनिया नहीं। यहाँ अपने हक के लिए लड़ना पड़ता है, अपने हक को छीनना पड़ता है। तुम्हारी नजरों में दुनिया का सबसे गिरा हुआ इंसान हूं मैं, लेकिन एक बात सुन लो, जब तुम्हारी इज्जत बचाने के लिए शहर की शराफत कम पड़ जाएगी, उस दिन तुम्हें इस दरिंदे की याद आएगी।